देखिए गाइस, अभी हम हैं गिरिडीह में, और गिरिडीह में देखिए ठंड बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है, जिसकी वजह से हमें आज का सूरज भी नहीं दिख रहा है। देखिए आज का सूरज भी हमें नहीं दिख रहा है। और अभी हम लोग आए हैं सुनील इलेक्ट्रिक में पूछने कि क्यों इतनी ठंड बढ़ी है। आपको दिखाया क्या सुनील इलेक्ट्रिक गाइस। तो गाइस चलिए अभी हम इन भैया से पूछना है, अरे भैया इतनी ठंड क्यों है गिरिडीह में? आज सुबह सुबह जब मैंने उठा तो देखा है बहुत कड़ाके की ठंड पड़ रही थी। तो आपको लगता है किसी ने यहाँ फ्रिज खुला छोड़ दिया है, तो उनसे पूछिए वो खुला छोड़ा है क्या? अब बताओ आपने फ्रिज खुला छोड़ा है क्या? हाँ, मैंने कल रात में गलती से फ्रिज खुला छोड़ दिया था। ऐसा क्यों किया तुमने? गलती हो गई। देखो तुम्हारी वजह से पूरा ठंड बढ़ चुकी है। अब आदमी कहाँ से कहाँ जाए बताओ इतनी ठंड में? पर मैंने फ्रिज बंद भी कर दिया है। अभी किया ना रात में। और रात में किया था? हाँ। क्या बात कर रहा, शाबाश। तो ठीक है गाइस, तो आप थोड़ी देर में सूरज निकलने वाला है, इसमें आप फ्रिज बंद कर